ये देखिए दोस्तों, हमारे पास एक राजदूत बाहुबली फराटा फैन का स्टेटर पंखा रिपेयर होने के लिए आया था, जिसमें बैरिंग में बहुत आवाज़ कर रही थी। तो हमने देखिए बैरिंग निकाल लिया है, बैरिंग का वो, और उसके बाद अब इसमें बैरिंग को निकाल के हम दूसरा बैरिंग लगा देंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारे पास एक राजदूत पंखा रिपेयर होने के लिए आया था, जो कि बहुत आवाज़ कर रहा था। तो ये देखिए, इसका हमने बैरिंग और आर्मेचर स्टेटर जो है, रोटर जो है निकाल लिया। और रोटर निकालने के बाद देखिए बैरिंग अपना पीछे वाला बैरिंग देखिए कोई आवाज़ नहीं कर रहा है। देखिए पीछे वाला, पर ये वाला जो बहुत आवाज़ कर रहा है। ये वाला अपना जो है, ये देखिए वो आवाज़ कर रहा है। ये थोड़ा सा रुक रुक के वर्क कर रहा है। देखिए स्मूथ वर्क नहीं कर रहा है ये। तो अब हमें इस बैरिंग को निकाल लेना होगा और देखना होगा इसमें कौन से नंबर का बैरिंग लगा हुआ है। तो इसके लिए हमें बैरिंग पुलर की सहायता से हम इसको निकाल लेंगे और आपको दिखाएंगे। ये देखिए दोस्तों, आपको ये अपना राजदूत बाहुबली का जो है रोटर है, तो इसका बैरिंग जो था बहुत ही आवाज़ कर रहा था। तो कस्टमर ने कहा कि उसको दूसरा रिप्लेस कर दीजिए। तो ये देखिए, आपको निकालने के लिए देखिए मैं ये नया बैरिंग पुलर लेके आए हैं, क्योंकि हमारा पहले वाला जो था वो छोटा था। तो आपको इस तरीके से देखिए, इस तरीके से आपको लगा लेना है। देखिए ये देखिए, इस तरह इसमें लगा के इस तरीके से ये देखिए, आपको ये लेग जो है बैरिंग के निचले पोर्शन पे देखिए ढीला करके लगा लेना है। तो थोड़ा सा हम ढीला कर लेते हैं इसे। ये देखिए इस प्रकार से ढीला होता है। देखिए ये देखिए, आपको इस तरीके से घुमा लेना है, ढीला हो जाएगा। एक हाथ से हमने कैमरा पकड़ा हुआ है, इसलिए हम नहीं दिखा सकते। ये देखिए, और उसके बाद आपको देखिए इस तरीके से लगा ले रहे हैं। देखिए थोड़ा सा हम दिखा दें आपको, हम इसे लगा लेते हैं और आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए, आपको इस तरह से लगा लेना है और इसे ऊपर हैंडल जो है इसे घुमाते रहना है, तो ये बैरिंग अपने आप ही निकल आएगा। तो इसी तरीके से आपको निकालना है। देखिए, तो आइए हम इसे खोल लेते हैं और आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसका बैरिंग निकाल लिया है और आपको दिखाई दे रहा होगा इसका नंबर। देखिए ये देखिए, ये अपना 6202 नंबर का बैरिंग है। तो ये 6202 नंबर का बैरिंग हमें इसमें लगा लेना होगा और हम लगा के इंस्टॉल करते हैं और आपको दिखाते हैं। ये देखिए, हम नया मार्केट से बैरिंग लेके आए हुए हैं, आपको दिखा दें। देखिए हमने एक बार, ये देखिए 6202 नंबर का बैरिंग है, हम दिखा देते हैं। ये देखिए HCH कंपनी का है। देखिए HCH कंपनी का बैरिंग है। और ये देखिए हमने थोड़ा सा खोल लिया है इसे और आपको दिखाते हैं हम। ये देखिए अपना HCH कंपनी का बैरिंग है और ये देखिए 6202, ये वही बैरिंग है। देखिए 6202। तो अब हमें इसे इसमें लगा लेना। ये देखिए दोस्तों, हमारे पास एक राजदूत बाहुबली का रोटर पंखा आया था, जिसमें बैरिंग बहुत आवाज़ कर रहा था। तो हमने देख लिया, बैरिंग निकाल लिया है और इसमें 6202 नंबर का बैरिंग लगेगा, जो हम इसमें लगा लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको इतना बैरिंग लगा लेना है और इस लकड़ी गुटके देखिए इस तरीके से ठोक लेना है, ताकि अच्छी तरीके से फंस जाए। और आपको लकड़ी गुटके से ठोकना है। अगर हथौड़ी वगैरह लेंगे, थोड़ा सा चोट मारे तो हथौड़ी से बैरिंग में दिक्कत आ सकती है, इसलिए लकड़ी गुटके का इस्तेमाल करें। देखिए अब ये देखिए बिल्कुल सही जगह देखिए फिट हो चुका है। देखिए आपको दिखा दे, ये देखिए सही जगह अपना फिट हो चुका है। देखिए, और ये देखिए पीछे देखिए, ये अपना सही जगह फिट हो चुका है और बिल्कुल आवाज़ भी नहीं कर रहा है। देखिए अभी आवाज़ नहीं कर रहा। अब हम इसको फराटा फैन में लगा लेंगे, अपने राजदूत बाहुबली फराटा फैन में लगा लेते हैं और आपको दिखाते हैं।